ये वॉरेंडाइट स्टेट पार्क का साइन है। तो हम जा रहे हैं। अभी तो मुझे कोई दिखा नहीं है, कोई एनिमल, लेकिन देखते हैं, क्योंकि जो वाइल्ड में एनिमल देखने की बात है, कैंगरूज, वॉलबीज, एकिडनास, वो अलग ही बात होती है। जू में तो वो फीलिंग नहीं आती। तो ये मैं पहले बहुत बार बोल चुका हूँ, तो मैं फिर बोल रहा हूँ। यहाँ छोटा सा हट है, अगर किसी को धूप लग रही है तो यहाँ बैठ सकता है, अगर किसी को नहीं बैठना तो उसकी मर्ज़ी। ये आज काफ़ी ह्यूमिड है और आज टेम्परेचर 32 था, तो आज काफ़ी गर्मी थी। मुझे अभी बहुत पसीना आ रहा है, लेकिन अच्छा है, कोई इतना बुरा नहीं है। अभी तो मुझे यहाँ कुछ दिखा नहीं है। तो ये यार रिवर, और हम नीचे जाएंगे यहाँ से। स्लोप है थोड़ी। तो ये यार रिवर है, काफ़ी अच्छा फ्लो में है। और अभी हम यहाँ आए हैं, अभी तो हमें कोई कैंगरू दिखा नहीं है और कोई और वाइल्ड लाइफ दिखे नहीं है, लेकिन मुझे एक लोकल मिले हैं जो यहाँ काफ़ी बार आते हैं, तो उनसे बात करते हैं। Hey man, do you want to introduce yourself? Yeah, g'day. My name's Adam. And do you live nearby? Yeah, I'm local. Yes. Okay, I'm going to ask you a few questions. Do you want to tell me something about the wildlife in this forest? Yeah, sure. Warrandyte State Forest consists of kangaroos. You might see the occasional wombat. You might see a few snakes as well. Yeah, and how about echidnas as well? I think I heard about this echidnas as well. Yeah, you might find a few echidnas, but they're a bit hard to find. Okay, that's good. Okay, I'll ask you a hypothetical question. If you were in a jungle in India, which is an animal you would never want to see? Oh, definitely a tiger. Definitely a tiger. Why is that? Oh, well, as you know, as tigers are, they're pretty protected if they're young, so you'd have to stay away. You have to stay away from them. So. Okay, and one more question, like hypothetical question. If you were to move an animal from anywhere across the world to Australia, which animal would you choose and why? Oh, that's a good question. I'd probably say the wolf. The wolf. The wolf, yeah. The wolf being a beautiful animal, and also a quite close relation of the dog as well. Haven't we got a dingo here already? We've got dingoes, yes, yeah. But wolves are very pretty creatures, so I'd say wolf. All right, thank you, Adam. It was really nice talking to you. Thanks for your input. No problem at all. Cheers, man. So ये यहाँ पर दोबारा आप देखिए रिवर का फ्लो। अभी मैं ऊपर जा रहा हूँ। अभी हम कहीं खो गए यहाँ पर। लेकिन बहुत मज़ा आ रहा है। और आपको अपडेट करता रहूँगा। अभी मैं ऊपर जाता हूँ, ठीक है। और ये भी हम माउंट लॉफ्टी के टॉप पे पहुँच गए हैं। अल्टीट्यूड 130 मीटर्स, जो ज़्यादा नहीं है, लेकिन यहाँ के हिसाब से काफ़ी है। और हम देखेंगे हम कितनी ऊपर हैं। अब ये देखिए नीचे ये पूरी काफ़ी सारी एरिया दिख रहा है। इस एरिया का नाम है वॉरेंडाइट, और ये रिवर दिख रही है। और हम थोड़ी आगे जाके देखेंगे तो हमें यहाँ पर कैंगरूस भी दिख रहे हैं, जिसको मैं भी जूम करता हूँ। ये देखिए, तो हम चलते हैं उनके पास। देखिए the पास से kangaroos in the wild. जो बात वाइल्ड में देखने की है वो जू में बिल्कुल भी नहीं है। और ये देख रहे हैं कि मैं क्या कर रहा हूँ, और ये भाग गए। कोई बात नहीं, कहाँ जा रहे हो, वापस आओ। ऊपर जा रहे हैं। और गाजी जा रहे हैं, तो मैं भी जा रहा हूँ। All the best, take care, please like, subscribe and share. Goodbye from Warrandyte Ranger.